Good morning, dear children. Hope you all are fine and safe at your home. Welcoming you all in your computer class. Children, in previous classes, you have learned other computer devices like speakers, UPS, printer, scanner, joystick, and microphone. Today, we are going to learn some other computer devices like floppy disk, CD, processor, plotter, web camera and cable. Okay, see, what is this? Do you know? This is a floppy disk. A floppy disk is a storage device. It helps in storing and copying our work from one computer to another. ये क्या है? एक फ्लॉपी डिस्क है। यह एक स्टोरेज डिवाइस है जो कि हमारे वर्क को स्टोर करता है और कॉपी करता है, और हम इसे कॉपी करके एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में स्टोर कर सकते हैं। ओके, बट अब फ्लॉपी डिस्क आउटडेटेड हो चुके हैं। इनका यूज़ ना के बराबर होता है। इनके बदले में हम मेमोरी कार्ड या फिर पेन ड्राइव का यूज़ करते हैं। व्हाट इज दिस चिल्ड्रन? दिस इज अ CD. A CD is also known as compact disc. It contains records like games, movies, songs, etc. यह क्या है? यह एक कॉम्पैक्ट डिस्क है, यह CD है जिसे कॉम्पैक्ट डिस्क भी कहा जाता है ना। इसमें हम गेम्स, मूवीज, सॉन्ग्स को रिकॉर्ड करके रख सकते हैं, और जब भी कभी हमें मन हो तो हम इसे सुन सकते हैं या फिर मूवी देख सकते हैं या फिर गेम खेल सकते हैं। बट अब CD का भी यूज़ ना के बराबर होता है। इसके बदले भी हम मेमोरी कार्ड या फिर पेन ड्राइव का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट इज प्रोसेसर. व्हाट इज दिस? दिस इज अ प्रोसेसर. अ प्रोसेसर हेल्प्स इन डूइंग कैलकुलेशन. यह क्या है? यह एक प्रोसेसर है जो कि कैलकुलेशन में हेल्प करता है। यह एक ऐसा हार्डवेयर है जो सारे कैलकुलेशन बहुत जल्दी कर लेता है। जब इसे कुछ इनपुट मिले तब उसे प्रोसेस करता है और कुछ कैलकुलेशंस करने के बाद यह हमें रिजल्ट देता है। ओके, व्हाट इज दिस? दिस इज अ प्लॉटर. अ प्लॉटर इज लाइक अ प्रिंटर. It is used to take printouts on drawing sheets. यह क्या है? यह एक प्लॉटर है, यह एक तरह का प्रिंटर है। ठीक है, यह आउटपुट डिवाइस है जो कि ग्राफ और डिज़ाइन को प्रिंट करने का काम करता है। यह पेन की हेल्प से पेपर्स पर ड्राइंग बनाता है ना। इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं? ड्राइंग कर सकते हैं। See children, what is this? This is a web camera. Web camera is used to take live photos. We can send them through internet. यह क्या है? यह एक वेब कैमरा है। वेब कैमरा एक हार्डवेयर इनपुट टूल होता है। इससे किसी पर्सन की इमेज या वीडियो बनाई जा सकती है। यह कैमरा USB केबल के द्वारा कंप्यूटर से कनेक्ट होता है ना। पहले क्या था कि कंप्यूटर्स में कैमरा नहीं होते थे, बट अब तो लैपटॉप में कैमरा लगा होता है, और इससे हम अपना किसी से बातचीत कर सकते हैं, अपना वीडियो बना सकते हैं, लाइव आप लोग क्लासेस लेते हैं। ये सब किससे होता है? वेब कैमरा के थ्रू पॉसिबल हो पाता है। ओके, नेक्स्ट इज केबल. केबल कनेक्ट्स ऑल द डिवाइसेस इन अ CPU. केबल क्या करता है? सभी डिवाइसेस को CPU से कनेक्ट करता है। आप देखेंगे या और देखते हैं जब आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, सारे डिवाइसेस किससे कनेक्ट होते हैं? CPU से।
Children, hope you would have enjoyed this class and identified these other devices very well. Thank you. Keep growing.